जेसीबी किलोमीटर से निकल नहीं पाया और अब इसको निकालेगी जेसीबी ने अपना लोडर लगा दिया है। भाई वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। ग्रेटर के दम तोड़ने के बाद जेसीबी ने निकाल दिया। पूरा नज़ारा देखने लायक है। वाह, पहुँच कर दी, पहुँच कर दी भाई, पहुँच कर दी।